अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं खंगवा बीच के ऊपर, किम्पू में है, किम्पू के किनारे पे। ये मैं आपको दिखाता हूँ, अपने दोस्तों के साथ आए हैं। माविया, हाँ जी मोइन भाई, कहाँ पे आज लेके आ रहे हैं? आज हम खंगवा बीच पे आए हैं पानी तो आया कोई नहीं। अपने दोस्तों के साथ। ये माविया है और ये मेरा दोस्त दूसरा भट्टी साहब, जहीर भट्टी भाई। ये पानी हमसे रुसवा होके वो दूर भाग गया। आ रहा है वापस मनाया हमने उसको। ये सब लोग यहाँ बैठे खेल रहे हैं मिट्टी से, बच्चे चिकड़। उसने खोल लिया। सही है। ये जी हमारे कोरियन भाई, ये देखें, ये हम फिशिंग कर रहे हैं, अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं सारा। नहीं यही तो वक्त है, इन्होंने मिलता ही नहीं। क्यों नहीं है? यही असल वक्त है, कीमती बच्चों को सिखा रहे हैं फिशिंग। हमारे बच्चे हैं व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा, वो कोई काम थोड़ी है। टिकटॉक कुड़ियाँ ने काम कर इंतजाम करते हैं। ये देखें, बच्चों को नई एक्टिविटी सिखाते हैं, पता चल रहा है बच्चों के अंदर। इन्होंने हाथ आनी कोई नहीं वैसे। आई है, ये एक पकड़ी आई है। लो जी दिखाओ मछली कहाँ है। इतनी बड़ी वो कहाँ है? नहीं आ रही। इतनी बड़ी मछली नजर ही नहीं आ रही। आने आने मैं आपको दिखाता हूँ। ओ ये डी मछली इतनी बड़ी। बाबा सारियां ने मछलियां। मछली के बच्चे पकड़े हैं। ये देखो बेशरम लोग। इतने सही है मैं गरम मछलियां ने। चलो 5 है अंदर। ये मछलियां पकड़ी इन्होंने, जो नजर ही नहीं आ रही। आ रही बच्चे देखो, तुम्हारे बच्चे इतने सारा दिन अम्मा अम्मा करते ही नहीं थकते। हाँ, फिला का बैग डाल के बाहर देखो। तानू ब्रांड नजर आ रहा है, फिला का वाल बैग। ये देखें, ये शिप आ रहा भागा हुआ। इसकी लगी है कुंडी? नहीं लगी। ये दूसरा शिप आया। ये देखो, इसी उम्र में भी ये कर रही हैं। हाँ ऐसे ही ये सिपियाँ लेके आए हैं, मेहनत करते हैं। ये माई की उम्र देखो। 아니 저건 올려야 될 걸 버치는 사람. 남자도 없어요. 공부체조라고 회계조라고 그러니까 왜 만들고 가냐고 못 가게 돼 있는데 사람들이 잘못해서 그런 거고 바짝 당겨 바짝 ये सिपियाँ के घोंगे लग रहे मैंने। होंगे सिपियां ही लेना होती है। ये सिपियाँ है जी। नजर नहीं आ रहा, से आ रहा है कैमरे मैं लाना स्टार्ट हो गई। ये देखें जी, लोग आ रहे हैं देखने के लिए, क्या ले आए हैं ये। ये कुत्ता दिखाता हूँ आपको मैं।
ये फुल बड़ा कुत्ता है, ये देखें, ये मेरे हाथ के जितना है, ये मेरा हाथ है तो ये कुत्ता है। ये देखें, ये पानी करीब आना शुरू हो गया। वो बच्चे वो फिशिंग कर रहे हैं सारे। ये सारे लंगर हैं, लंगर जहाज़ों वाले लंगर, वो कुछ पानी में नहीं फंसे हैं। वो कश्तियाँ मछली पकड़ रही हैं, मछली पकड़ने की कश्तियाँ हैं। ये भी है इस तरफ। ये सारी मछलियाँ पकड़ने वाली कश्तियाँ। ये पानी नीचे उतर गया है तो कश्तियाँ ये मिट्टी के ऊपर आ गई। ये रात को सारी पानी में तैरेंगी।